भाई सरसों का तेल लगाओ या नारियल का? सरसों नारियल सांडे का है तो बता। चांडे का है? सांडे का लगा। ठीक है भाई। भाई रिवॉल्डिंग हो जाएगी। हाँ भाई हो जाएगी, बैठो। वाह मजा ही आ गया वाह। कटिंग हो जाएगी भाई? हाँ भाई हो जाएगी, बैठो। Oh shit! भाई आ जाओ, आपका नंबर है। आओ भाई तुम बैठो यार, मेरे को नींद आ गई यार, मजा आ गया। मेरी मालिक में कितना ज्यादा पता है भाई तुम्हें? भाई